गुड मॉर्निंग गाइस। गुड मॉर्निंग बनकर। सो वेलकम टू न्यू ब्लॉग। तो आज हम जा रहे हैं कालू वाटरफॉल। तो ये ट्रैक बहुत चुनौती भरा है, बहुत कठिन है। बहुत ही कठिन है, बहुत कठिन है और कह सकते हैं बहुत डेंजरस भी है। हमें हिंदी का उपयोग करना है। वेदर तो देख ही सकते हो, हेवन से कम नहीं है। ऊपर से फाइनली वाटरफॉल दिख गया है। सो वाटर में नहाने जाएंगे। अब वाटर में नहाने जाएंगे। सो अभी तक तो सिंपल ट्रैक था, देखो आगे और क्या चुनौती आती है। ये हायाबुसा किसने छोड़ दी? ये किसकी गाड़ी खो गई है, कृपया करके ये ले जाए। हायाबुसा किसकी? वाटर क्रॉसिंग की तरफ आ चुके हैं। फाइनली पहले पड़ाव पे आ गए हैं। रिवर कहाँ है? तो थोड़ा डर लग रहा है। ये पहला छोड़ दियो। वाटर क्रॉसिंग के टाइम कैमरा यूज़ नहीं कर सकता था। वाटर का इतना ज़्यादा फ्लो था कि मैं भी बह जाता कैमरा के साथ। फाइनली गाइस कालू वाटरफॉल पहुंचने वाले हैं। सो अब इधर से ट्रैक बहुत ही खतरनाक है। सो पानी का फ्लो बहुत ही तेज़ होता है। सो इधर एक एक पैर फूक फूक के रखना पड़ेगा। कहाँ फंस गए आप? कुत्ते ने हमारे साथ पूरा ट्रैक किया है, पूरा ट्रैक किया है। डरा नहीं हो, इधर से मुश्किलें बढ़ने वाली है। सो देख लो कितना ही चिक्कल है। तो दोस्तों देखिए किसकी एंट्री हो रही है मैन वर्सेस वाइल्ड में। वाटरफॉल के नज़दीक पहुंचते हुए तो आप देख सकते हो वाटरफॉल। तो अब इधर से अभी नहीं और भी बढ़ सकती है। तो अभी और भी डर लग रहा है। निकालूंगा। हाँ रुक जा एक मिनट। तो कभी आप आ रहे हो तो खा सकते हो, बट इधर सिर्फ कैश अलाउ है, कैश अलाउ। अभी सबसे बड़ा वाटरफॉल, सबसे डरावना वाटरफॉल का
तब आगे मज़ा आएगा गाइस। सो देख सकते हो कालू वाटरफॉल। गाइस दिल में धड़कन हो रही है। तो गाइस धीरे धीरे वाटरफॉल के ओर बढ़ते हुए, अरे आराम से दियो। सो देख रहे हो कितनी फिसलन है इधर। तो क्या ही मजा है। और ये रहा हमारी टूर गाइड। भाई गुप्ता, भाई मेरे को बंद करना पड़ेगा। वाटरफॉल के नज़दीक पहुँचते हुए हम देखो कैसे रस्सी पकड़ पाए इससे आगे जा रहे हैं। चलो थोड़ा जगह खाली है। पीछे आओ, जीवन ले ले।
चलते रहो